काफी दिनों से रिप्लेस के पंखे दुकान पे रखे हुए थे। हमने बुलाया मैकेनिक को, मैकेनिक ने प्रॉब्लम को सॉल्व किया, पंखे की एक कस्टमर के हैंड ओवर। फिर छोटे भाई के कॉलेज से फोन आया फीस के लिए। हमने उठाई पुरानी वाली धन्नो, उस पर बैठकर निकल लिए। थोड़ी देर में पहुंचे पेट्रोल पंप, धन्नो को पिलाया 50 का तेल, वहां से बाइक की स्टार्ट, सीधा सभी कॉलेज निकल लिए। पहुंचे कॉलेज, सर को फीस जमा कराई, कॉलेज से सीधा पहुंचे भाई की दुकान, निकलवाया इलेक्ट्रॉनिक का माल, इसको पैक कराया, फिर यहाँ से की घर वापसी। कल फिर आइएगा देखने।